الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين وإن اور إن کا مطلب عام طور پر ان کا مطلب اگر ہوتا ہے ان شرطیہ ہوتا ہے اگر کے معنی میں اور ان کا ایک معنی اور بھی ہوتا ہے اگر آپ میں سے کسی کو یاد ہو تو اگر کے علاوہ ان کا کیا یہ کہ وہ ان ہوتا ہے ان ان کا معنی کیا ہوتا ہے کاش نہیں وہ لو کا مطلب ہوتا ہے لو کا مطلب اگر بھی ہوتا ہے کاش بھی ہوتا ہے ان کا مطلب اگر بھی ہوتا ہے شرطیہ ہو تو اور ان کا ایک معنی اور بھی ہے بعض دفعہ ان سے ہوتا ہے جس کو ان مخففہ من المثقلہ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں ان مخففہ کیا مطلب ان مخففہ کا تشدید ہٹا دی گئی ہے اس کو خفیف کر دیا گیا ہے جی جی اس کا مطلب ہے کہ یہ اصل میں انا ہے دیکھیے ایک ہے ان کا عام طور پر معنی ہوتا ہے اگر ان شرطیہ ہے تو اس کا معنی اگر ہوتا ہے اچھا اگر ان کے بعد الا آ جائے ان کے بعد الا تو پھر ان کا مطلب نہیں اگر ان کے بعد الا آ جائے مثلا وَإِن مِّن أُمَّتٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ وَإِن مِّن أُمَّتٍ کیا مطلب کریں گے ہم نہیں ہے کوئی بھی امت الا خلا فیہا نذیر مگر گزرا ہے اس میں کوئی نہ کوئی ڈرانے والا یعنی ہر امت میں کوئی نہ کوئی ڈرانے والا گزرا ہے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا نہیں ہے تم میں سے کوئی ایک بھی مگر وہ ضرور جہنم میں ایک دفعہ حاضر ہوگا وارد ہوگا اس کے اوپر سے گزرے گا یا وہاں بھی ان ہے اگر ان کے بعد الا آئے تو ان نہیں کے معنی میں ہوتا ہے ورنہ ان کا عام طور پہ معنی اگر ہوتا ہے ایک لفظ ہے ان کا مطلب یہ کہ ہوتا ہے وہ ان نہیں ہے وہ ہے ان کا مطلب ہوتا ہے یہ کہ کبھی کبھی ان جیسے میں نے کہا ہم کہتے ہیں کہ یہ ان مخففہ ہے یعنی مخففہ من المثقلہ گرائمر جو ہے یہ عربی گرائمر ہے تو اس کی اصطلاحات بھی عربی میں ہیں ان مخففہ من المثقلہ کیا مطلب یعنی وہ ان جو مثقل کہتے ہیں مشدد کو اور مخفف کہتے ہیں جس پہ شد نہ ہو یعنی وہ ان جو اصل میں انا سے بنا ہوا انا کی جگہ پر ان استعمال ہو جاتا ہے بعض دفعہ اور وہ انا کے معنی میں ہوتا ہے اور انا کا مطلب کیا ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے بے شک یقیناً وہ تو پھر ان اور من مل کر ہوگا نا جیسے وہ تو ان کے بعد الا ہے نا تو وہ تو نہیں کے معنی میں ہوگا نا نہیں ہے کوئی بھی چیز مگر ہمارے پاس اس کے خزانے ہیں وہ تو ان کے بعد الا ہے اب مثلا دیکھیں سورہ یوسف آیت نمبر 3 ہے وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ یہ ان یہاں ان کا کیا معنی ہوگا بے شک یا یقیناً کنتا آپ تھے من قبلہ اس سے پہلے لمن الغافلین البتہ غافل ہونے والوں میں سے تو یہ ان سے نکلا ہوا ہوتا ہے تو اس ان کو کہتے ہیں ان مخففہ جو بے شک کے معنی میں ہوتا ہے اور اس کی عام طور پہ علامت یہ ہوتی ہے کہ اس کے بعد پھر لام آتا ہے مزید تاکید کے لیے لمن الغافلین
लाम ताकीद है, तो ये गोया कि इन कलाम में ज़ोर देने के लिए इन्ना के माने में होता है। तो यहाँ भी यही इन है, वह इन का ना असहाबुल अयकति लवालिमीन। तो देखिए यहाँ भी इन है और आगे लवालिमीन में लाम है, तो हम क्या माना करेंगे इनका, और यकीनन या बेशक काना थे असहाबुल अयकति असहाबुल अयका, और बेशक थे असहाबुल अयका लवालिमीन, अलबत्त ज़ालिम लोगों में से, असहाबुल अयका ज़ालिम लोगों में से थे। पीछे हमने तफसील से सैयदना आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा, पहले सैयदना आदम और इबलीस का, फिर उसके बाद हमने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा कि कैसे फ़रिश्तों ने आकर सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत इसहाक़ की बशारत भी दी और बताया कि कौम लूत को हम तबाह करने जा रहे हैं। फिर हमने कौम लूत का, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उनकी कौम का तफसीली किस्सा पढ़ा है, और उसमें हमने पढ़ा कि किस तरह अल्लाह ने उस कौम को तबाह व बर्बाद किया उनकी बदअमालियों की वजह से। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कौम लूत या दीगर किस्से, इनमें बहुत ज़्यादा निशानियां हैं गौर फिक्र करने वालों के लिए। इन नफ़ी ज़ालिक लआयात लिलमुतवस्सिमीन, हम कल पढ़ चुके हैं, इसमें गौर फिक्र करने वालों के लिए बहुत ज़्यादा निशानियां हैं। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि ये कौम लूत जो है ये मेन शहरा पर थी, ये कौम आबाद थी मेन शहरा पर। और फिर अल्लाह फरमाते हैं कि इस कौम और इसके किस्से में अलबत्ता निशानी है ईमान वालों के लिए। पहले अल्लाह फरमाते हैं कि ये कौम लूत का किस्सा है, ये दीगर किस्से, इनमें गौर व फिक्र करने वालों के लिए निशानियां हैं बहुत ज़्यादा। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि इसमें ईमान वालों के लिए निशानी है, गोया कि इसमें अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि ईमान एक तो जो गौर करेगा उसको कौम लूत का किस्सा हो या दीगर किस्से हों, तो गौर करने वालों को इसमें बहुत इबरत की चीज़ें और बहुत फ़ायदेमंद चीज़ें मिलेंगी। और फिर अल्लाह ने बताया कि ये निशानी ईमान वालों को नज़र आएंगी। जो बंदा ईमान वाला नहीं है, जो बंदा कुरान करीम को इसलिए पढ़ता ही नहीं कि वो कुरान करीम से नसीहत हासिल करे, वो कुरान करीम को, कुछ लोग इसलिए भी पढ़ते हैं हम कुरान करीम के अंदर ऐब निकालें, हम कुरान करीम के अंदर कीड़े निकालें, हम ये साबित करें कि ये इंसानी कलाम है, हम इसको इसकी आयात को दूसरी आयात से हम कंट्रडिक्शन साबित करें। तो जो इस तरह के लोग हैं उनको इन किस्सों से और कुरान करीम की नसीहतों से उनको कोई नसीहत हासिल नहीं होती, बल्कि वो कुरान पढ़कर, कुरान की मिसालें पढ़कर गुमराह हो जाते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में मुख्तलिफ मिसालें बयान करके अल्लाह फरमाते हैं कि युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, इन मिसालों के ज़रिए, ये कुरान की आयात के ज़रिए अल्लाह बहुत से लोगों को गुमराह कर देते हैं, बहुत से लोगों को हदायत दे देते हैं। तो ये किस्से जो हैं, कौम लूत का किस्सा हो या दीगर किस्से जो पीछे पढ़ चुके हैं, या जो अब आगे दो किस्से मजीद हैं, तो इन किस्सों में एक तो गौर करने वालों के लिए निशानियाँ हैं और इन किस्सों में ईमान वालों के लिए निशानी है। वो एक ऐसे पता लगा, जो बंदा ईमान लाता है और कुरान करीम को ईमान और यकीन के साथ पढ़ता है, गौर करता है और कुरान करीम पर ईमान रखता है, उसको फिर कुरान करीम से बड़ी नसीहत, बड़ी इबरत, बड़े फ़ायदे मिलते हैं, कुरान करीम से शिफा भी मिलती है, कुरान करीम की रहमतों से भी वो मुस्तफीज़ होता है। लेकिन जो बंदा ईमान नहीं लाता तो उसके साथ ये मामला उल्ट होता है। तो अब अल्लाह ताला आगे असहाबुल अयका के असहाबुल अयका का किस्सा बयान कर रहे हैं, और अल्लाह फरमाते हैं और यकीनन असहाबुल अयका ये जालिम थे, राह हक से हटे हुए थे। असहाबुल अयका, अयका कहते हैं घने दरख्तों को, तो असहाबुल अयका से मुराद घने दरख्तों वाले, वो कौम जो दरख्तों के झुंड झुंड के पास रहती थी, और ये घने दरख्तों वाली कौम थी। बाज़ मुफस्सिरीन की राय ये है कि ये कौम शुएब का एक लक़ब असहाबुल अयका भी है, कौम शुएब। इस कौम शुएब को इनके नबी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम थी। सूरा शुआरा में अल्लाह ताला ने असहाबुल अयका का ज़िक्र किया है, और इनका नबी, यहाँ तो इनके नबी का नाम नहीं है, वहाँ अल्लाह ताला ने इनके नबी का नाम शुएब ज़िक्र किया है। सूरह शुआरा
आयत नंबर 176 में अल्लाह फरमाते हैं कज़्ज़ब अस्हाबुल ऐकतिल मुरसलीन, झुठलाया अस्हाबुल ऐका। अस्हाबुल ऐका से मुराद यानी घने दरख्तों वाले, घने दरख्तों वालों ने झुठलाया रसूलों को। इज़ क़ाल लहुम शुऐबुन, जब कहा उनके लिए शुऐबुन शुऐब ने, शुऐब अलैहिस्सलाम ने जो उनके नबी थे, तो पता लगा कि कौन सी कौम है, ये कौम शुऐब है। ये वही कौम शुऐब है जिसको हम अस्हाब मदीन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अस्हाब मदीन। इनके इलाके का नाम मदीन था, जिस इलाके में ये रहते थे उस इलाके का नाम मदीन था, और वो इलाका कौम लूत के इलाके के करीब था। और कौम लूत का इलाका मैं कल बयान कर चुका हूँ आपको कि वो यानी जब मक्का वाले शाम की तरफ तिजारत के लिए जाते थे तो रस्ते में वो मेन शहरा पर कौम लूत का इलाका, आजकल बहीरा मुर्दार, रेड सी जिसको कहते हैं, उस उर्दन उसके वहाँ कौम लूत का इलाका है, और इसी के करीब ही कौम शुऐब का इलाका या मदीन का इलाका। तो इनके इलाके को मदीन कहते हैं। मदीन क्यों कहते हैं? कहते हैं कि मदीन सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे या पोते का नाम था। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मारूफ बेटे तो हज़रत इस्माईल और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, जो कि अल्लाह के जलीलुल क़द्र पैगंबर थे, और हज़रत इसहाक़ के बेटे हज़रत याकूब जिनको इसराइल कहते हैं, फिर उनसे बनी इसराइल, सारे नबी उनसे आए सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो वो सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद से आए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक और बेटे का नाम या उनके किसी पोते का नाम मदीन था, तो वहाँ से इस इलाके का नाम मदीन पड़ा। तो ये कौम जो कौम शुऐब है, जिनको अस्हाबुल ऐका भी कहते हैं, तो ये मदीन इलाके में रहते थे। जिस तरह सूरह हूद में अल्लाह फरमाते हैं वइला मदीन अखाहुम शुऐबा, और मदीन की तरफ उनके भाई शुऐब को भेजा। तो शुऐब अलैहिस्सलाम उनकी कौम का नाम अस्हाबुल ऐका है या कौम शुऐब है, और उनके इलाके का नाम मदीन है। मदीन तो उनके इलाके का नाम हुआ। इनको अस्हाबुल ऐका क्यों कहते हैं? मैं बता चुका हूँ अस्हाबुल ऐका कहते हैं घने दरख्त को या दरख्तों के झुंड को। तो सरसब्ज़ इलाके में ये लोग रहते थे। बाद मुफस्सिरीन की राय ये है कि ये दरख्तों के बारे में ये कौम अजीब व गरीब अकायद का शिकार थी। दरख्तों को हाजत रवा मुश्किल कुशा समझते थे, जिस तरह हमारे यहाँ भी कुछ लोग इस किस्म के तवाहुमात का शिकार होते हैं। कुरैश अरब लोग भी, अरब में से बाज़ लोग बाज़ दरख्तों को बड़ा मुकद्दस दरख्त समझते थे। वो एक दरख्त था अरबों में जिसका नाम ज़ात अनवात था। क्या नाम था? ज़ात अनवात। वो क्या करते थे? लड़ाई बड़ाई उनका मशगला था जाहिलियत में। तो वो जब लड़ना होता था उन्होंने मुखालिफ कौम से, तो अपने हथियार ज़ात अनवात नामी दरख्त पर लटका देते थे, और वो समझते थे कि इस तरह करने से हमें फतह हासिल होगी। बल्कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके आने के बाद आप और आपके सहाबा उस इलाके से गुज़रे जहाँ ये अरबों का ज़ात अनवात नामी दरख्त था। एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस इलाके के पास से गुज़रे तो आपके साथियों ने आपसे कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके पास ज़ात अनवात है, और जाहिलियत में मैंने बताया बड़ा मशहूर दरख्त था और लोग उसको मुकद्दस समझते थे। तो आपके साथियों ने साहबा ने आपसे कहा कि अल्लाह के रसूल, हमारे लिए भी कोई ज़ात अनवात जैसा कोई दरख्त मुकर्रर कर लें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने बिल्कुल वैसी बात कही है जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने कही थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने क्या कहा था? जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर निकले हैं मिस्र से, फिरौन के चुंगल से, तो रस्ते में एक जगह पर उन्हें कुछ लोग नज़र आए जो बुतों की पूजा कर रहे थे। तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से तकाज़ा किया कि जिस तरह इनका कोई बुत है, माबूद है, हमारे लिए भी कोई माबूद मुकर्रर करते हैं। कुरान में मौजूद है, इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा,
उन्होंने कहा कि हमारे लिए भी ऐसा माबूद बना दे जिस तरह इनके माबूद हैं। और फिर मूसा ने कहा था तुम तो जाहिल कौम, तुमने कितनी अजीब बात कही। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा किराम ने ये बात कही तो आप नाराज़ हुए, आप कहने लगे तुमने तो बिल्कुल बनी इसराइल जैसी बात कही है। तो ये दरख्तों के ऊपर और ये पत्थरों के बारे में और अल्लाह की दीगर मखलूक़ात के बारे में ये मुक़दस होने का मनहूस होने का अकीदा रखना, ये तवहुमात, ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है। तो बाद मुफस्सिरीन कहते हैं कि कौम शुएब भी इस किस्म के अकायद का शिकार थे। वो दरख्तों के अंदर तासीर मानते थे और बाज़ दरख्तों को मनहूस समझते और बाज़ दरख्तों को वो मुक़दस समझते। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आपको बताया, नबी सल्लम के बाद आपने हजरे असवद को बोसा दिया और बोसा देते हुए क्या फरमाया, आपने फरमाया हज़रत उमर ने कि ए पत्थर, तू एक पत्थर है, मुझे पता है तू एक पत्थर है, तू ना नफ़ा दे सकता है ना तो नुकसान दे सकता है, अगर हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे बोसा देते हुए ना देखा होता तो हम तुझे कभी बोसा ना देते। अकीदा बताया, एक मुसलमान का अकीदा क्या होता है, एक मुसलमान ना दरख्तों ना पत्थरों और ना इस जैसी सितारों वगैरह पर और ना अल्लाह की इन मखलूक़ात के बारे में वो नहीं रखता ये अकीदा कि उनमें कोई ज़ाती तौर पर कोई तासीर है, वो कोई हमें नफ़ा दे सकते हैं। वो दरख्त हों, पत्थर हों, शजर हजर हों या वो इंसान हों, अल्लाह के नेक बंदे हों, बाज़ लोग अल्लाह के नेक बंदों के बारे में ये वो हाजत रवा हैं मुश्किल कुशा हैं, वो अल्लाह के अलावा कौन हाजत रवा मुश्किल कुशा हो सकता है, अल्लाह के अलावा कौन किसी को नफ़ा दे सकता है और कौन किसी को नुकसान दे सकता है। अगर कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को नुकसान देना चाहे, जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो वो नुकसान नहीं दे सकता। कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को फ़ायदा देना चाहे, पूरी दुनिया एक इंसान को फ़ायदा देना चाहे, अल्लाह ना देना चाहे तो पूरी दुनिया किसी को फ़ायदा नहीं दे सकती। तो कौम शुएब का बात फसली की राय ये है, उनका भी ये अकीदा बद था, इसलिए उनको कुरान करीम में कई जगह पर उनके इलाके की नस्बत से असहाब मदीन कहा गया और कुरान करीम में बाज़ जगह पर उनको उनके इस अकीदे की नस्बत से असहाबुल अयका करार दिया गया। तो कौम शुएब को ही असहाब मदीन भी कहते हैं और इन्हें ही असहाबुल अयका भी कहते हैं। अच्छा, एक और आपको बात बताऊं इस हवाले से कि जब अल्लाह ताला नबियों का और उनकी कौमों का जिक्र करते हैं तो अल्लाह ताला अक्सर नबियों को अपनी कौम का भाई करार देते हैं। वइला आदिन अखाहुम हूदा, वइला समूद अखाहुम सालिहा, वइला मदियन अखाहुम शुआइबा। कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा, कौम समूद की तरफ उनके भाई सालेह को भेजा, वइला मदियन अखाहुम शुआइबा, मदियन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा अलैहिम सलाम अजमाइन। लेकिन हैरत की बात है, जब अल्लाह ताला कौम शुएब को असहाब मदीन कहते हैं तब तो अल्लाह ताला हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को उनका भाई करार देते हैं, और भाई से मुराद क्या है कि वो उनके कबीले से थे, वो उन्हीं के खून से थे, या भाई से मुराद खूनी भाईचारा है नस्बी तौर पर, वो उस कबीले से थे, उन्हीं में से थे। लेकिन जब अल्लाह ताला इस कौम को असहाबुल अयका कहते हैं तो उस वक़्त अल्लाह ताला हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को इनका भाई करार नहीं देते। सूरह शुआरा दोबारा मैं खोलता हूँ आपके सामने। सूरह शुआरा के अंदर अल्लाह ताला ने बहुत सारे अंबिया का जिक्र किया, हज़रत मूसा का जिक्र किया पहले, फिर हज़रत इब्राहिम का, फिर हज़रत नूह का, फिर हज़रत हूद का, फिर हज़रत सालेह का, फिर हज़रत लूत का, और फिर हज़रत शुएब का। हज़रत नूह, हज़रत हूद, हज़रत सालेह, हज़रत लूत, इन चारों अंबिया का जिक्र करते हुए, इनके कौमों का जिक्र करते हुए सूरह शुआरा में अल्लाह ताला इन नबियों को अपनी कौम का भाई करार देते हैं। कज़बत कौम नूहिन अल-मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम अखूहुम नूहुन, कज़बत आदुन अल-मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम अखूहुम हूदुन, कज़बत समूद अल-मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम अखूहुम सालिहुन, कज़बत कौम लूतिन अल-मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम अखूहुम लूतुन। हर जगह अखूहुम है, लेकिन जब अल्लाह ताला यहाँ कज़्ज़ब अस्हाबुल अयकतिल मुरसलीन कहते हैं तो इज़ क़ाल लहुम अखूहुम नहीं कहते, इज़ क़ाल लहुम शुएबुन कहते हैं। एक ही कौम है कि जब अल्लाह ताला उन्हें मदीन कहते हैं सूरह हूद में, सूरह आराफ में, तो अल्लाह ताला हज़रत शुएब को उनका भाई करार देते हैं, वइला मदियन अखाहुम शुएबा। लेकिन जब अल्लाह ताला सूरह शुआरा में बाकी कौमों के साथ इस कौम का जिक्र करते हैं तो बाकी कौमों के साथ उनके नबी को तो भाई कहते हैं, लेकिन जब असहाबुल अयका का जिक्र करते हैं तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को भाई नहीं कहते। क्यों?
इससे अगर हम ये कहें कि इसलिए कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम उस कौम से नहीं थे तो फिर मदियन कहते हुए भाई क्यों कहा और अस्हाबुल अयका कहते हुए भाई क्यों नहीं कहा? क्योंकि शायद वो उनके साथ नहीं थे, क्योंकि अकेले में वो उनके साथ नहीं थे। क्या बस्ती है? जी मिस अरीशा, आज इस तरह के आपने बताया कि अयका से मुराद दरख्तों के झुंड थे, तो वो दरख्तों में जब तासीर मांगते थे तो इस वजह से उनके अकीदे की खराबी की वजह से। जी जी, अल्लाह आलम, अल्लाह बेहतर जानते हैं। जब अल्लाह ताला हज़रत शुएब की कौम को असहाबे मदियन कह रहे हैं तो मदियन से मुराद इलाका है, इलाके के अंदर तो कोई नुसरत नहीं होती, इलाके के अंदर तो कोई ख़राबी नहीं है। तो जब अल्लाह ताला हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र असहाबे मदियन करके करते हैं तो जिस मदियन से हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ताल्लुक़ रखती थी उसी मदियन से हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम भी ताल्लुक़ रखते थे, और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम में से थे, अपनी कौम के कुंबे कबीले से थे, तो वहाँ तो हज़रत शुएब अलैहि दीगर नबियों की तरह नबी इंसान होते हैं, अपनी कौम से होते हैं, ये एक आम नबियों के बारे में उसूल है। तो वहाँ अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अपनी कौम का भाई करार दिया, लेकिन जब अल्लाह ताला इनको असहाबुल अयका कहते हैं और मुफस्सिरीन कहते हैं असहाबुल अयका असल में इनके एक शिर्की अकीदे की तरफ इशारा है कि ये दरख्तों में तासीर मानते थे, तो जब इनको इनके शिर्की अकीदे के साथ नस्बत करके इस कौम का जिक्र किया तो वहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को इनका भाई करार नहीं दिया, क्योंकि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम इस अकीदा बद में तो कभी भी इनके साथ नहीं थे और वो इसी अकीदे की इस्लाह करते थे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का अमल कैसे हो सकता था उनके बद अकीदे की तरफ, तो वहाँ उनको भाई नहीं कहा। लेकिन जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मदियन, जब मदियन कहकर कौम शुएब को बुलाया है, वहाँ हज़रत शुएब को उनका भाई भी करार दिया। जी जी, उनकी जो कौम थी वो मदियन की थी ना, मदियन इलाके की थी, हज़रत शुएब भी वहीं के थे। और आप देखें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, जी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी मदियन गए हैं, जब फिरौन का उन्होंने वो एक किबती कत्ल कर दिया ना, गलती से कत्ल हो गया उनसे, फिर फिरौन और उसके सरदारों के डर से वो जब निकले मिस्र से तो फिर वो मदियन की तरफ गए थे। वलम्मा वरद मा मदियन, तो वहाँ वो जो बुज़ुर्ग थे बूढ़े, उनकी दो बेटियाँ थीं जिनको उन्होंने पानी पिलाया था, जिनके जानवरों को, बाद में फसल का कहना ये हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ही थे, इख्तलाफ़ अगरचे इसमें, वहाँ नाम नहीं है उन बुज़ुर्ग का, वहाँ बस व अबूना शेख उन कबीर, उन बेटियों ने कहा कि हमारा बाप एक बूढ़ा है, वो पानी नहीं पिला सकता तो हम पिलाने आती हैं। तो गोया कि अगर बहुत सारे मुफस्सिरीन की राय ये है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियाँ थी, तो फिर हज़रत शुएब हज़रत मूसा के ससुर भी लगते हैं, वल्लाहु आलम, वो इलाका भी मदीना है। तो बात हो रही है कज़्ज़बा वइन काना असहाबुल अयकति लज़ालिमीन, और बेशक थे असहाबुल अयका, अयका वाले लज़ालिमीन, अलबत्ता ज़ालिम, ये लोग ज़ालिम थे। ज़ुल्म से मुराद अल्लाह की हर किस्म की नाफरमानी, छोटी हो तो छोटा जुल्म है, बड़ी हो तो बड़ा जुल्म है, और ये कौम शुएब तो बड़े बड़े जुल्मों का शिकार थे। शिर्क मुश्तरका एक कौमों का एक बड़ी ज़्यादती, बड़ा जुल्म, शिर्क के अलावा ये लुटेरे थे, डाकू थे, किसी को भी सुकून से और आफियत और अमन से गुज़रने नहीं देते थे अपने इलाके से, रस्तों में हथियार लेकर बैठ जाते, कोई गुज़रता तो उसको लूट लेते थे। इसके अलावा जो इनकी बदतरीन आदत थी वो लोगों से जब माप तोल लेते थे, पूरा लेते थे, जब लोगों को देते थे तो माप तोल में कमी करते थे, और बड़ी फसादी कौम थी ये। तो अल्लाह फरमाते हैं और बेशक असहाबुल अयका अलबत्ता ज़ालिम थे, फ़ंतकमना मिन्हुम, बस हमने उनसे भी इंतकाम लिया। यानी जिस तरह पीछे अल्लाह ताला कौम लूत का जिक्र कर रहे हैं और कौम लूत पर, जी ये कौम मदियन ही है, तो जिस तरह अल्लाह ताला ने कौम लूत का जिक्र किया और पीछे कौम लूत पर तीन अजाबों का जिक्र किया इकट्ठा, एक चीख का और एक बस्ती को उलटाने का और एक पत्थरों की बारिश का,
और मैंने बताया चौथा अजाब भी आया था, कल बताया था मैंने, चौथा अजाब भी आया था कि उनकी आँखों को मिटा दिया गया था, और ये उन लोगों पर आया था जो हज़रत इब्राहिम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के मेहमानों से बुरा सलूक करने आए थे। चार अजाब आए थे कौम लूत पर। जिस तरह अल्लाह ताला ने कौम लूत को बदतरीन सज़ा दी, तो इसी तरह अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने असहाबुल ऐका से भी इंतकाम लिया, और असहाबुल ऐका से भी बड़ा बदतरीन इंतकाम लिया अल्लाह ताला ने, बड़ी कड़ी सज़ा दी। दीगर कौमों का जिक्र आता है आमतौर पर, तो उन पर एक अजाब का जिक्र आता है, कौम नूह का जिक्र आया, बड़ी बदबख्त कौम थी, तो अल्लाह ताला ने यानी आसमान और ज़मीन के दरवाज़े खोल दिए, ज़मीन से पानी फवारे की तरह और आसमान के दरवाज़े खोल दिए। फ़तहना अबवाब अस्समाई बिमाइन मुनहमिर, तो ये लोग गर्क हो गए उस पानी में, और कश्ती वाले जो कश्ती में सवार हुआ था नूह के साथ, तो वो बच गए। कौम हूद का जिक्र आता है, दीगर कौमों का, एक एक अजाब का जिक्र आता है, लेकिन कौम लूत का जिक्र आया पीछे, तो तीन अजाब का जिक्र आया। और अल्लाह फरमाते हैं इसी तरह हमने इस कौम से भी, असहाबुल ऐका से भी इंतकाम लिया, असहाबुल ऐका यानी कौम शुएब, इन पर भी तीन अजाब आए थे। और मैं कल जिक्र कर चुका हूँ, ये तीन तीन अजाब आने का का मतलब ये नहीं है कि वो अजाब हल्के थे या उन अजाब से कुछ लोग बच निकल जाते थे, नहीं, ऐसी बात नहीं थी, बल्कि क्या था कि ये अल्लाह के गज़ब और अल्लाह की नाराज़गी की दलील थी कि एक अजाब नहीं, कई कई अजाब। तो कौम लूत की तरह कौम शुएब पर कई अजाब आए बैक वक्त, तीन अजाब का जिक्र तो कुरान में मौजूद है कौम शुएब पर भी। फन तकम ना मिन, हमने उनसे इंतकाम लिया, यहाँ जिक्र नहीं है क्या इंतकाम लिया, कुरान करीम में दीगर मकामात पर जिक्र। तो कौम शुएब पर क्या क्या अजाब आए, चीख का अजाब आया, कौम शुएब पर चीख का अजाब, इसका जिक्र सूरह हूद में है, वहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं कौम शुएब के हवाले से कि उनको चीख ने आ लिया। ये सूरह हूद आयत नंबर 94 है, तो आप देखिए वलम्मा जाअ अमरुना नजैना शुएबन, जब हमारा हुक्म आया यानी अजाब का, तो हमने शुएब अलैहिस्सलाम को निजात दी। कौम शुएब की बात हो रही है, जब कौम शुएब के बारे में अल्लाह का हुक्म आया, तो अल्लाह फरमाते हैं हमने हज़रत शुएब और उनके साथ जो ईमान लाए थे उन्हें हमने अपनी रहमत से निजात दी। व अख़ज़त अल्लज़ीना ज़लमू सैहा, तो ज़ालिमों को किस चीज़ ने पकड़ लिया, अस्सैहा ने, सैहा किसे कहते हैं, चीख में। तो गोया कि कौम शुएब पर आने वाले अजाबों में से एक अजाब क्या है, चीख। दूसरा अजाब क्या है, नहीं वो कौम लूत को उल्टा किया गया था, कौम शुएब पर जो अल्लाह के अजाब आए वो क्या अजाब आए, दूसरा अजाब जलजले का आया था, ऊपर से चीख, हज़रत जिब्रील अली अमीन अलैहिस्सलाम की चीख थी, इतनी बुलंद चीख होती थी कि उनके कान फट जाते, दिल फट जाते थे, बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, चीख बुलंद होती रहती थी, तो सब मर जाते थे, ऊपर से चीख और नीचे से जलजला। और जलजले का जिक्र सूरह आराफ में मौजूद है, सूरह आराफ, यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये कौम शुएब का जिक्र है सूरह आराफ में, तो इसमें इस किस्से के आखिर में अल्लाह फरमाते हैं फ़ाख़ज़तहुमुर रजफ़ा, ये कौम शुएब का जिक्र हो रहा है, शुएब, फ़ाख़ज़तहुमुर रजफ़ा, रजफ़ा किसे कहते हैं, लर्जिश, लर्जिश, जलजला। तो कौम शुएब पर जलजला भी आया, जलजला भी आया सूरह आराफ में, जलजले का जिक्र है सूरह हूद में, चीख का जिक्र है। तीसरा अजाब क्या आया कौम शुएब पर, फकज़्ज़बूहु फ़अख़ज़हुम अज़ाबु यौमि ज़ुल्ला, सूरह शुआरा में जब इस कौम का जिक्र हुआ असहाबुल ऐका के नाम से, सूरह शुआरा में, तो वहाँ अल्लाह फरमाते हैं फकज़्ज़बूहु फ़अख़ज़हुम अज़ाबु यौमि ज़ुल्ला, उन्होंने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को झुठलाया तो फिर उनको यौमु ज़ुल्ला के अजाब ने पकड़ लिया। यौमु ज़ुल्ला क्या है, साय का दिन का अजाब। साय का अजाब से क्या मुराद है, साय के अजाब से मुराद है शदीद गर्मी हुई, तो एक वक्त बादल आ गया, उन्होंने कहा कि चलो बादल के नीचे सस्ता लेते हैं, थोड़ी छांव हो जाएगी, वो बादल के नीचे इकट्ठे हुए तो बादल से आग बरसना शुरू हो गई। तो
वो जाल से होता है, जलील वाला जुल्ला, यौम जुल्ला, ये गौ, ये आपके सामने लिखा को नज़र आ रहा होगा, ये गौ से है। तो जिल, जिल साय को कहते हैं। एक होता है जाल से जुल, उससे वाला जिल्लत होती है। एक होता है जा से जल्ला, उसका मतलब फिसलना होता है। एक होता है दौद सौद जौद से दल्ला, उसका मतलब गुमराह होना होता है। और एक है तौ गल्ला या उसे जिल, तो जिल कहते हैं साय को। तो ये यौम जुल्ला, ये साय वाला, इसे मेरा साया है, वो जाल से नहीं है। जाल से हो तो फिर जिल्लत होगी। अल्लाह ने इनसे इंतकाम लिया, बदतरीन इंतकाम लिया। तीन अजाब का जिक्र कुरान में है, वले याज़ुबिल्ला, बाकी अजान के बाद इंशाअल्लाह। तो फरमाया फन तकम ना मिनहुम, बस हमने इंतकाम लिया इनसे, यानी असहाबुल अयका से, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम से। और तीन अजाब का जिक्र कुरान करीम में है, एक चीख, एक जलजला और एक साए के दिन का अजाब, वो बादल से आग बरसना शुरू हो गई। तो हमने उसे इंतकाम लिया। जो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी करेगा तो अल्लाह उसे इंतकाम लेंगे। तो अल्लाह के गज़ब से कैसे बचेगा? अल्लाह ही हैं जो दुनिया में हर किस्म का इनाम करते हैं, हर किस्म की नेमत अल्लाह की तरफ से है। और अल्लाह ही हैं, जब कोई अल्लाह का नाफरमानी करता तो अल्लाह सज़ा देते हैं। बाज़ दफ़ा हमें वो सज़ा नज़र आती है, हमारी ज़िंदगी में आ जाती है, हमारे सामने आ जाती है। बाज़ दफ़ा वो हमारे सामने नहीं आती, हमारे फ़ौत होने के बाद आती है, या आती है हमें पता नहीं लगता, या बाज़ दफ़ा नहीं भी आती दुनिया में, क्योंकि दुनिया दारुल अमल है, दुनिया दारुल जज़ा नहीं है। दुनिया में सज़ा मिलना या दुनिया में अच्छे अमल का बदला मिलना ज़रूरी नहीं है, मुमकिन है मिल जाए, हमें नज़र ना आए, लेकिन असल दारुल जज़ा आखिरत है, दुनिया दारुल अमल है। बहरहाल इनसे तो अल्लाह ने इंतकाम लिया, दुनिया के अंदर अल्लाह ने दिखाया, कौम लूत से भी और कौम शुएब से भी। وَإِنَّهُمَا لَبِي إِمَامٍ مُبِينٍ, और बेशक ये दोनों, हुमा ये दोनों, कौन दोनों? कौम लूत भी और कौम शुएब भी, ये दोनों लबी इमामिन मुबीन, अलबत्ता साथ रस्ते वाजे के। इमाम रस्ता, इमाम का एक माना रहबर और रहनुमा होता है, इमाम का एक माना किताब भी होता है। कुरान करीम में कई मकामात पर लोहे महफूज को भी इमाम करार दिया गया है, लोहे महफूज को इमाम करार दिया गया है। وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, سورہ یاسین میں اللہ فرماتے ہیں ہر شے کو ہم نے شمار کر کے رکھ دیا ہے امام مبین میں۔ امام مبین سے وہاں کیا مراد ہے؟ واضح کتاب میں، اور وہاں امام سے مراد لوہے محفوظ ہے، لیکن یہاں امام سے مراد راستہ ہے۔ تو امام سے مراد امام اور رہبر اور رہنما بھی ہوتے ہیں، جس کی جمع ائمہ، وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً، اور امام سے مراد کتاب بھی ہوتا ہے، امام سے مراد اعمال نامہ بھی ہوتا ہے۔ وعلیکم السلام۔ یوم ندعو کل اناس بامامہم، سورہ بنی اسرائیل میں اللہ فرماتے ہیں ہم قیامت کے دن ہر شخص کو اس کے اعمال نامے کے ساتھ بلائیں گے۔ فمن اوتی کتابہ بیمینہ، جس کا اعمال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو یہ لوگ کامیاب ہوں گے۔ تو یہاں امام کا قرار دیا گیا، امام کا مطلب رہبر رہنما بھی ہوتا ہے، امام کا مطلب کتاب بھی ہوتا ہے، اور امام کا مطلب رستہ بھی ہوتا ہے۔ تو یہاں یہ رستے کے معنی میں۔ وَإِنَّهُمَا، اور بے شک یہ دونوں قومیں، قوم لوط اور قوم شعیب، لبی امام مبین، البتہ ساتھ رستے واضح کے۔ یہ واضح رستے پر موجود تھیں، یعنی میں نے ذکر کیا دونوں قومیں قریب قریب تھیں، بس اسی طرح بیٹھ کے پیچھے ہو گئے، دونوں قومیں قریب قریب تھیں، قوم لوط بھی اور قوم شعیب بھی، دونوں مین شاہراہ کے اوپر تھیں، اس شاہراہ پر جس میں قریش مکہ جو ہے وہ تجارت کرتے تھے، جاتے تھے۔ تو دونوں قومیں ان کے کھنڈرات مین رستے پر آتے تھے۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اور البتہ تحقیق جھٹلایا حجر والوں نے بھی رسولوں کو۔ حجر والے، حجر والے کون ہیں؟ قوم سمود، قوم عاد کو اصحاب الاحقاف کہتے ہیں، الاحقاف۔ قرآن کریم کی ایک سورت ہے سورت الاحقاف،
वज़कुर अखा आद इज अंजर कौमहु बिल अहकाफ़। कौम आद का जिक्र कीजिए कौम आद के भाई का जिक्र करें हज़रत हूद का। इज़ अंजर कौमहु बिल अहकाफ़, जब उन्होंने अपनी कौम को अहकाफ़ में डराया। तो अहकाफ़ ये कौम आद की बस्ती का नाम है जो यमन में है। अहकाफ़ हिजर ये कौम समूद की बस्ती का नाम है जिनके नबी हज़रत साले अलैहिस्सलाम, तो इनको असहाबुल हिजर कहते हैं। ये इलाका अगर मदीना मुनव्वरा से तबूक की तरफ जाएं, तबूक सऊदी अरब का इलाका है, ये तबूक ये सऊदी अरब का जो बॉर्डर लगता है उर्दन से, तो वहाँ ये तबूक इलाका है। तो मदीना से अगर तबूक की तरफ जाएं तो रस्ते में असहाबुल हिजर ये हिजर की बस्तियाँ आती हैं, जिनको मदाइन साले भी कहते हैं। आज वहाँ एक इलाका है जिसका नाम अलउला है, अलउला के नाम से वो इलाका मशहूर है। तो वहाँ मदाइन साले उसको हिजर कहते हैं, हिजर का इलाका। तो असहाबुल हिजर हिजर वाले, तो ये कौन है? ये हज़रत साले अलैहिस्सलाम की कौम वाले। तो जुठलाया असहाबुल हिजर ने, हिजर वालों ने, यानी कौम समूद ने। कौम समूद वैसे कौम आद की ही नस्ल थी, कौम आद की खलीफा ये नस्ल हुई। तो असहाबुल हिजर ने जुठलाया रसूलों को, किन रसूलों को? हज़रत साले अलैहिस्सलाम को। हज़रत साले अलैहिस्सलाम के अलावा कौन रसूल थे इनके असहाबुल हिजर के? नहीं नहीं, लूत अलैहिस्सलाम तो बहुत बाद में है। लूत अलैहिस्सलाम तो हज़रत इब्राहिम के बाद है ना। हज़रत हूद और हज़रत साले तो बहुत पहले थे। यहाँ रसूलों से मुराद असल में ज़्यादा रसूल थे ही नहीं, एक ही रसूल थे हज़रत साले अलैहिस्सलाम। जब एक ही रसूल थे इस कौम के, तो ये क्यों फरमाया कि कौम असहाबे हिजर ने रसूलों को जुठलाया? जब जुठलाया एक रसूल को है, तो सर जी ये भी हो सकता है कि जो ऊँटनी भेजी हो अल्लाह ताला ने जी, नहीं नहीं ऊँटने को रसूल, ऊँटनी को नहीं रसूल। पर अंबिया ने संभव को जुठलाते थे ना, तो एक रसूल को दर्शन था, लेकिन अंबिया काफी सारे थे। तो मैं भी ये वो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि रसूलों को एक बहन है, बाकी भी पैगाम के साथ थे, अंबिया को रसूल कहा जा रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। एक नबी को जुठलाना सब नबियों को जुठलाने के बराबर है। जो कौम या जो शख्स एक रसूल को जुठला दे, गोया कि उसने तमाम अंबिया को जुठला दिया। जो शख्स कुरान की एक आयत का इनकार कर दे, गोया कि उसने पूरे कुरान का इनकार कर दिया। जो बंदा दीन के एक वाज़े और सरी और साबित हुक्म का इनकार कर दे, एक हुक्म का इनकार कर दे, वो पूरे दीन का मुनकिर हो जाता है। जो एक फरिश्ते का इनकार कर दे, वो तमाम फरिश्तों का मुनकिर हो जाता है। यहूद ने कहा हम जिब्रील के दुश्मन हैं, तो अल्लाह ने फरमाया कि तुम सारे फरिश्तों के दुश्मन हो और अल्लाह तुम्हारा दुश्मन है और तुम काफिर हो। तो जो एक रसूल को जुटलाए वह सब रसूलों का मुनकिर, जो एक फरिश्ते को जुटलाए वह सब फरिश्तों का मुनकिर, जो एक किताब को जुटलाए। मुसलमान कहें हम तो कुरान को मानते हैं, हम तौरात को नहीं मानते, एक मुसलमान तौरात को जुटला दे कि अल्लाह ने मूसा पर तौरात भेजी थी, काफिर हो जाएगा। इसी तरह का एक यहूदी वो कहे मैं तो यहूदी हूँ, मैं तो कुरान को नहीं मानता, वो कुरान का इनकार करेगा, काफिर हो जाएगा। हम मुसलमान अगर हम अल्लाह ने जिन नबियों का जिक्र किया उनमें से किसी का इनकार कर दें, काफिर हो जाएंगे। किसी एक नबी का इनकार भी नहीं हो सकता। इसी तरह अल्लाह के अहकामात में से, इस्लाम के अहकामात में से किसी एक हुक्म का इनकार नहीं हो सकता। हाँ, एक बंदे से अमल करते हुए कोताही हो जाए, दिल से मुनकर ना हो, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन अगर एक बंदा अल्लाह और रसूल के अहकामात में से किसी एक हुक्म का इनकार कर दे, जो साबित हुक्म हो अल्लाह और रसूल से, किसी एक हुक्म का इनकार कर दे, काफिर हो जाएगा। तो एक रसूल का इनकार सब रसूलों का इनकार होता है, दीन में पूरा का पूरा दाखिल होना होता है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू उदख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, या ईमान वालों सलामती में पूरे के पूरे दाखिल हो जाए। ये नहीं हम कह सकते कि जी हम तो हुकूकुल इबाद पर बड़ा अमल करते हैं। भाई हुकूकुल इबाद का जिस अल्लाह ने हुक्म दिया है कि हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं करूँगा, उसी अल्लाह ने हुकूकुल्लाह का भी हुक्म दिया। कोई बंदा कहे हम तो हुकूकुल्लाह पर बड़ा अमल करते हैं, नमाज़ रोज़ा ज़कात पे,
हुकूक लिबाद में कुताही हो जाती है। भाई जिस अल्लाह ने हुकूकुल्लाह का हुक्म दिया उसने हुकूकुल्लाह का भी तो हुक्म दिया, तो हम ये नहीं कह सकते जी हम तो हुकूकुल्लाह की पाबंदी करेंगे, कोई कहे हम तो हुकूकुल्लाह की पाबंदी करेंगे, कोई कहे कि हम तो असल में सियासत बस हम इस्लाम को गालिब करना चाहते हैं, सियासत के ज़रिए नमाज रोज़ा होती रहेगी, ये छोटे अकाम आते हैं, ये असल मकसूद नहीं है। असल मकसूद तो खिलाफत है और असल मकसूद तो गलबा है। तो जो नमाज रोज़े का हुक्म है वो किस लिए है? कुछ लोग कहें जी सारा हुक्म दीन का वो नमाज रोज़े में ही है, कि सियासत वगैरह तो वो दुनियादारों के लिए है। भाई अंबिया सियासत करते थे, यानी गोया कि मेरे कहने का मतलब है कि दीन का हर हुक्म उस पर अमल करना है। अगर हम मस्जिद में हैं तो मस्जिद में अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करें, अपने ऑफिस में हैं ऑफिस में अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करें, पार्लियामेंट में हैं तो पार्लियामेंट में अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करें, घर में हैं तो घर में अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करें, जहाँ भी हैं तो अल्लाह के हुक्म की पाबंदी करनी होगी। यही दीन है, तो पूरे दीन पर अमल करना होता है। तो अल्लाह फरमाते हैं अस्हाबे हिजर ने रसूलों को झुठलाया, मुराद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, और ये अंदाज़ कुरान करीम में कई जगह पर है। कज़बत कौम नूहिन अल-मुरसलीन, कौम नूह ने रसूलों को झुठलाया, रसूल तो एक ही थे। कज़बत आदुन अल-मुरसलीन, ये कुरान करीम में बहुत ज़्यादा जगह पर यह अंदाज़ है। अल्लाह रसूलों का जिक्र करते हैं, मुराद एक रसूल होता है, एक रसूल का इनकार सबका इनकार है। वआतैना हुम आयातिना, और हमने दी थी उन्हें अपनी निशानियाँ। कौमें हिजर को, असहाबे हिजर को अल्लाह ने बड़ी निशानियाँ दी, जिनमें से बड़ी निशानी अल्लाह की ऊँटनी थी, वो पहाड़ से निकली थी उनके सामने, हमने उन्हें बड़ी निशानियाँ दी थी। फ़कानु अन्हा मुरिज़ीन, तो वो थे उससे मुँह मोड़ने वाले, उन्होंने उन निशानियों पर गौर करके हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नहीं माना, निशानियाँ देखने के बावजूद मुनकिर रहे। वकानु यनहितून मिनल जिबाली बुयूतन आमिनीन, और वो थे तराशते थे मिनल जिबाली पहाड़ों से बुयूतन आमिनीन, घर अमन के साथ। यानी ये ना हम समझे कि इतनी पुरानी कौम थे, कौम आद और कौम समूद, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी पहले की कौम है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद की कौम है। हज़रत नूह की जानशीन कौम आद है और कौम आद की जानशीन कौम समूद है, असहाबुल हिजर। इतनी पुरानी कौम, लेकिन ये पुरानी कौम में होने की वजह से हम ये नहीं कह सकते पत्थरों के दौर में रहती थी, बहुत तरक्की याफ्ता कौमें थी अपने दौर की, बहुत तरक्की याफ्ता, पहाड़ों को तराशते थे, बहुत हुनरमंद थे, कौम आद भी और कौम समूद भी, ताकत भी अल्लाह ने बहुत दी थी, इतनी ताकत दी थी अल्लाह कुरान में फरमाते हैं कौम आद के बारे में, उन जैसी ताकतवर कौम हमने कभी पैदा ही नहीं की, लंबे लंबे और ताकतवर, मालदार भी बहुत थे, इलाके भी बड़े ज़रखेज़ थे इनके, और हुनरमंद भी बहुत ज़्यादा थे। नरम मट्टी से महल बनाते थे और पहाड़ों से घर तराशते थे। सूरह आराफ में है तत्तखिदून मिन सुहूलिहा कुसूरन वतनहितून अल-जिबाला बुयूतन। सुहूल कहते हैं नरम, आज भी वो ऐसे घर मौजूद हैं, उनकी बाज़ बाकियात आज भी मौजूद हैं। बड़ी हैरानगी होती है कि उस दौर में उन्होंने कैसे ये हिसाब किताब लगा कर, वो पूरी कैलकुलेशन है मैथ की और इस तरह करके कैसे उन्होंने घर बनाए होंगे। तो आम मट्टी से तो महल बनाते थे बड़े बड़े, और पहाड़ों से घर तराश लेते थे। तो यहाँ चूँकि पहाड़ों से घर तराशना ज़्यादा मुश्किल काम है, तो वहाँ सिर्फ यहाँ पहाड़ों का जिक्र है, दूसरी जगह पर कुरान में आम मट्टी से महल बनाने का भी जिक्र है। आज हम लोग, आज लोग समझते हैं जी हम मालदार हैं, हम तरक्की याफ्ता हैं, तो हमें कुछ यादगारें कायम करनी चाहिए। किसी ने एफ़ल टावर बना दिया, किसी ने कोई बना दिया, वो अरब लोग वो अपने अपने मुकाबलों में लगे हुए हैं, कोई बुर्ज खलीफा और कोई क्या और कोई क्या, सऊदी अरब आज के वो न्यूम नामी को शहर, और पता नहीं उसके अंदर नित नई चीज़ें, नित नई खबरें आती रहती हैं। कौम आद की ये एक आदत थी, कौम आद के बारे में कुरान कहता है हर बुलंद जगह पर एक निशानी कायम करते थे। कुरान में अल्लाह ने उनकी मजम्मत की है, अतबनून बिकुल्ली रीइन आयतन ताबसून, हर बुलंद जगह पर तुम एक निशानी बना देते हो, फजूल काम करते हो। वतत्तखिदून मसानिअ लअल्लकुम तखलुदून, बड़े बड़े तुम महल्लात बनाते हो जैसे तुमने हमेशा दुनिया में रहना। तो ये जिन कौमों पर अल्लाह की बड़ी नेमतें होती हैं, उनका काम असल में तो ये था अल्लाह का शुक्र अदा करें और अल्लाह के बंदे बने, लेकिन वो लोग क्या करते हैं, वो ज़्यादा सरकशी के शिकार हो जाते हैं, ज़्यादा अल्लाह से दूर हो जाते हैं।
तो उनमें से कौमें समूद भी है। तो अल्लाह फरमाते हैं वो तराशा करते थे पहाड़ों से घर अमन के साथ। فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ بس پکڑ لیا ان کو چیخ نے صبح کے وقت، انہوں نے جب جھٹلایا اپنے نبی کو اور اس پر آنے والی نشانیوں کو، خاص طور پہ جب وہ جو اونٹنی انہوں نے جب اس کے پاؤں کاٹے اسے قتل کر ڈالا، تو حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں 3 دن کا الٹیمیٹم دیا کہ 3 دن کے اندر اندر عذاب آ جائے گا، تو 4th day صبح کے وقت عذاب آ گیا۔ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ بس نہیں فائدہ دیا ان کو اس نے جو وہ کماتے تھے، وہ جو بڑے مالدار تھے اور بڑے وہ ہنر مند تھے اور بڑے طاقتور تھے، ان کی طاقت مال ان کے ہنر نے انہیں کوئی فائدہ نہیں دیا، اللہ کے بالمقابل کون ٹھہر سکتا ہے؟ اس قوم پر جو اللہ کے عذاب آئے تھے، قرآن میں 2 عذابوں کا ذکر ہے، قوم اصحاب ہجر پر یا قوم سمود پر ایک چیخ کا ذکر ہے جیسے یہاں ذکر ہے، اور ایک زلزلے کا ذکر ہے۔ اس قوم پر 2 عذابوں کا ذکر ہے، ایک زلزلے کا اور ایک چیخ کا۔ اچھا آپ دیکھیں کہ ٹائم ختم ہو گیا ہے، اکثر اللہ تعالیٰ جب قوموں کا ذکر کرتے ہیں قوموں کے عذاب کا، تو اللہ ذکر کرتے ہیں صبح کے وقت عذاب ہے، یہاں بھی صبح کے وقت انہیں چیخنے آ لی ہے۔ پیچھے قوم لوط کے بارے میں ہم نے پڑھا فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ اشراق کے وقت چیخنے انہیں آ لی ہے۔ اکثر قوموں کا پڑھیں تو اکثر قوموں پر عذاب صبح کے وقت آتا ہے، قیامت بھی صبح کے وقت آئے گی۔ چلیں۔